primates adaptations or primate adaptations. This is the subheading. Then we will write the notes of all. Then we will go and cover rest of the topics. So fatafat likhiye, primate adaptations. Under this, please write one paragraph ke jaise likh lijiye. Primates live in both forests and grasslands. I'll dictate it slowly, but write it fast. Okay? Both forests and grasslands. Come on. Hence, they have adapted according to the ecosystem in which they live. The ecosystem in which they live. Full stop. Continue kar lijiye. The adaptations. Taken for forest ecosystem are called arboreal adaptations. Arboreal adaptations. And similarly, to the land-based ecosystem, are called terrestrial adaptations. Now, let us write, you can put it in like column manner, like tabular manner, which I have put it. Otherwise, you can first write about arboreal adaptations and then you can write about terrestrial adaptations. It's up to you. Okay. How you wanted to present, it's up to you. And here also, you can talk about the locomotion, you can talk about the eyes, you can talk about the smell, you can talk about the other anatomical features, even tail, you can talk about it. The ones which are adapted to the arboreal ecosystems, they would have matlab not all of them, but some of them would definitely have the prehensile tail, whereas the ones which are adapted to the terrestrial ecosystems, they would not have the prehensile tail, and some of them even don't have the tails. For example, if you talk about chimpanzee, gorillas, orangutan, they lack tails because they are apes. The apes do not have the tails. Gibbon bhi nahi hota hai, gibbon ka bhi tail nahi hota hai. So these points we need to highlight them. They are the adaptations, special adaptations taken according to the ecosystem. Theek hai? So kis tarike se likhna chahte ho aap log batao. Ek to ye tarika ho gaya, dono ko side by side rakh ke likhne wala, present karne wala ho gaya. ठीक है, एक साइड पे आर्बोरियल अडैप्टेशंस, दूसरा साइड पे टेरेस्ट्रियल. दूसरा तरीके हो गया, पहले आर्बोरियल अडैप्टेशंस के बारे में पूरा लिख ले, देन टेरेस्ट्रियल अडैप्टेशंस के बारे में पूरा लिख ले, वो भी सेगमेंट वाइज. ठीक है, किस तरीके से लिखना चाहते हो आप लोग? अकॉर्डिंगली आई डिक्टेट. मतलब पहले अडैप्टेशंस आ जाए, मतलब टेरेस्ट्रियल आ जाए, या पहले आर्बोरियल आ जाए उसके बाद टेरेस्ट्रियल, इस तरीके से? ठीक है, दैट इज आल्सो फाइन. सो लेट्स गो विद दैट. ठीक है, एवरीवन फाइन विद दैट? ये अपना है, मतलब प्रेजेंटेशन जो, सी पॉइंट्स आर नॉट गोइंग टू चेंज, ओनली द प्रेजेंटेशन इज गोइंग टू वेरी. सो जो ज्यादा अपीलिंग लगता है उसके हिसाब से आप लिख लो. ठीक है, तो मैं यहाँ पर साइड बाय साइड लिखने का एक ही रीजन है, सो आई कैन हैव ए कंपैरेटिव स्टडी. इन दोनों के बीच में क्या कंपैरिजन है, तो हाउ कैन आई गो अबाउट इट, दैट इज द ओनली रीजन. ठीक है, सो प्लीज पुट ऐसे टेबलर फॉर्म पे ही लिख लो, लाइक डिवाइड योर पेज इनटू टू सेक्शंस. वन सेक्शन पे हम लिखेंगे आर्बोरियल अडैप्टेशंस, एंड यू कैन पुट हेडिंग लाइक
arboreal adaptations, ठीक है, एंड अनदर हाफ ऑफ द पेज यू कैन पुट टेरेस्ट्रियल adaptations. इस बार आपका इंटीग्रेटेड टेस्ट में यही क्वेश्चन था, मतलब लोकोमोशन से रिलेटेड adaptations कैसे लिया हुआ है करके पूछा था. सो यू नीड टू टॉक अबाउट दिस locomotions, डिफरेंट टाइप्स ऑफ locomotions. थोड़ा वॉन्टेडली वही पूछा गया है, बिकॉज आई जस्ट वॉन्टेड टू नो हाउ मच यू अंडरस्टूड विदाउट दिस नोट्स एंड ऑल, हाउ मेनी पॉइंट्स यू हैव ग्रास्प्ड. ठीक है, दैट्स फाइन, लेट्स गो विद दिस. ठीक है, सो अब इसमें सबसे फर्स्ट arboreal adaptations में लिख लीजिए. These adaptations are taken to survive in forest ecosystem. इस साइड पे फॉरेस्ट इकोसिस्टम, इसी में ऐसे लिख लो, दे कैन बी, यहां पर ऐसे लिख लो, दे कैन बी क्लासिफाइड इंटू, नंबर वन लोकोमोशन, मतलब कैसे मूव होते हैं उस बेसिस पे देख सकते हैं. देन सी लोकोमोशन में भी वन इज व्हाट यू कॉल इट एज क्वाड्रपेडलिज्म और बाइपेडलिज्म और इवन मूवमेंट फ्रॉम वन ब्रांच टू अनदर ब्रांच किस तरीके से जाएगा. दूसरा जो है दैट यू कैन टॉक अबाउट द क्वाड्रपेडलिज्म, क्वाड्रा Pedalism. Third thing you can talk about the smell sensation. Fourth we can talk about the vision, कितना दूर तक वो देख पाते हैं. And apart from these, rest of the features almost same होता है. You can talk about tail as well. Tail में क्या adaptations आया है. ठीक है, इस तरीके से आप classify कर सकते हो. Again locomotion में you have like subsections that we will cover it with the discussion itself. जैसे ब्रांचिएशन हो सकता है, वर्टिकल क्लिंजिंग हो सकता है, ब्रांचिएशन में भी प्रिमिटिव ब्रांचिएशन, ट्रू ब्रांचिएशन, ये सारी चीजें यही पर कवर कर लेंगे. सो ये हो गया इस तरफ का. नाउ जो आधा लिखा है इस साइड लिख लो, टेरेस्ट्रियल अडाप्टेशन करके सब हेडिंग, टेरेस्ट्रियल अडाप्टेशन. ठीक है, उसमें यहां पर लिख लीजिए, दीज अडाप्टेशन आर टेकन टू सर्वाइव इन लैंड बेस्ड इकोसिस्टम, दैट मीन्स ब्रैकेट में लिख लीजिए ग्रासलैंड्स. प्लीज राइट, दीज अडैप्टेशन आर टेकन टू सर्वाइव इन लैंड बेस्ड इकोसिस्टम. अगेन यहां पर भी सेम लोकोमोशन. See, within the locomotion itself, the type of one can come. Like quadrupedalism is also nature. See, what is the nature of this locomotion? Is it four-legged or two-legged? ये वाला देखते हैं, ठीक है? And here, apart from this, you also have sometimes, some of them do have bipedalism, including humans, because humans are also primates. Bipedalism. Then of course we will be talking about smell sensation, क्या क्या modifications हुआ है. Then vision sensation, ठीक है. Then tail. यहाँ पर tail तो कुछ जगह पे completely lost है और कुछ जगह पे, मतलब कुछ species में it is present but it is not prehensile, इस तरीके से, ठीक है. So ये modifications, ये adaptations के बारे में हम discuss करते हैं, ठीक है. Now इसमें सबसे first let us go with the locomotion. सब हेडिंग लिख लीजिए नंबर वन करके, इधर भी लोकोमोशन करके आएगा, इधर भी लोकोमोशन आएगा. यहां पर सबसे फर्स्ट वी विल टॉक अबाउट लोकोमोशन हियर. प्लीज, लोकोमोशन का मतलब है कि मूवमेंट फ्रॉम वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन, कैसे चलता है. सो इसमें लिख लीजिए, लोकोमोशन सब हेडिंग है, उसके बाद प्लीज राइट इन इन टार्सियर्स, TARSIERS, tarsiers, come on, lemurs, etc., etc.
there is a vertical clinging, vertical clinging to the branches when they are on rust. When they are on rust, and leaping, bracket mein likh lijiye, jumping from one branch to another while moving. मतलब ऐसे आप चाहिए तो साइड में इमेज भी डाल के रख लो, इवन एग्जाम में भी डाल लो. ये है वर्टिकल क्लिंजिंग मींस. ठीक है, मतलब ऐसे ब्रांच को पकड़ के ऐसे होंगे. ठीक है, व्हेन दे आर ऑन द रस्ट. अब उनको मूव करना है तो इस ब्रांच को छोड़कर ऐसे जंप मारेंगे दूसरा ब्रांच पे. ठीक है, सो देन दे विल जंप टू अनदर ब्रांच. मतलब एक्चुअली देर इज ए फ्लाइट एज वेल एंड दे विल गो एंड होल्ड ऑन टू अनदर ब्रांच. दिस इज ऑफ देर इज जम्पिंग. यहां पर हवा में ये उड़ते उड़ते जाकर उसको पकड़ेंगे. ठीक है, सो दिस इज पर्टिकुलरली इन टार्सियर्स, लीमर्स, इवन लोरिसेस, इस पे हम इस तरीके रस्ट पे ये वाला मूवमेंट देख सकते हैं. एंड वाइल वेयर दे आर मूविंग दे विल बी जम्पिंग फ्रॉम वन टू अनदर. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में लिख लीजिए. वाइल और वेन दे आर ऑन द ग्राउंड, प्लीज राइट, वेन दे आर ऑन द ग्राउंड they move by hopping. ठीक है, hopping, hopping भी ठीक है. मतलब क्या है, I have shown you already, ऐसे ऐसे jump करते करते जाएंगे. यहां पर ये यहां से ऐसे इधर jump किया, फिर jump किया, फिर jump किया, फिर jump किया, ऐसे चलेगा. ठीक है, that you can like present it. ये मैं धीरे बाद में discuss करता हूं ये वाला body anatomy में. ठीक है, अभी नहीं बात कर रहा हूं, बॉडी एनाटॉमी में बात करेंगे. लेट्स प्योरली टॉक अबाउट लोकोमोशन ओनली. नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट में लिख लीजिए. सम मंकीज एंड अदर प्राइमेट्स मूव फ्रॉम वन ब्रांच टू अनदर ब्रांच. Move from one branch to another branch in the following manner. इसमें A and B करके लिखेंगे, इसमें सब कैटेगरी जैसे. सो सबसे फर्स्ट A करके लिख लीजिए, सब एडिंग होना चाहिए primitive branchiation, primitive branchiation. So please write the animals use both hands alternatively and turn 180 degrees while moving through a branch. इसको हम प्रिमिटिव ब्रांचिएशन कहते हैं. डायग्राम कैसे बनाना है, इस तरीके से. ठीक है, सो देर विल बी अ मंकी एंड सेकेंड टर्न पे डोंट शो द आईज फॉरवर्ड, यू शो ओनली बैक साइड ऑफ द हेड. एंड देन थर्ड टर्न पे अगेन, जब 180 डिग्रीज का थर्ड होता है तब अगेन यू शो द फेस लाइक आईज करके डॉट्स रख के दिखाओ. मैसेज कन्वे होना चाहिए, यू डोंट हैव टू बी ए आर्टिस्ट, जस्ट रफली दिखा दो कि दिस इज हाउ. मतलब समझ में आना चाहिए कि यू अंडरस्टूड द टॉपिक. ठीक है, सो डन, ये वाला डायग्राम डन. नेक्स्ट बी करके लिख लीजिए, ट्रू ब्रांचिएशन. ट्रू ब्रांचिएशन इसमें लिख लीजिए, हियर देर इज एक्चुअल फ्लाइट, एक्चुअल फ्लाइट in the air
while jumping from one branch to another branch. There is actual flight in the air while jumping from one branch to another branch. See, यहाँ पर अब you can ask me now, sir. Earlier also we were writing vertical clinging and then no leaping. So there also there is a word flight in the air, and here also you are saying flight in the air. What is the difference between this vertical clinging and flight? That is jumping and this true branchiation. Only difference is in vertical clinging they will be holding the tree like this, like branch ऐसे पकड़ेंगे. अब दूसरा branch पे जाना है तो क्या करेंगे? Let me say. दूसरा ब्रांच पे जाना है तो क्या करेंगे? यहां पर ये ब्रांच को छोड़कर ऐसे जंप मारेंगे, दूसरा ब्रांच पे जाकर पकड़ेंगे, जैसे फ्रॉग के जैसे मान लो. ठीक है, इवन दो फ्रॉग इज जंपिंग ऑन द लैंड बट दिस विल बी होल्डिंग द ब्रांच एंड देन जंपिंग टू द अनदर ब्रांच. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट अदर मंकीज एंड ऑल, सी देयर द मूवमेंट इज लाइक दिस. सी दिस इज द ब्रांच एंड हियर यू हैव द मंकी और द प्राइमेट. Now, here it is not vertically clinching, rather it is on the branch. जैसे monkey वगैरह देखा होगा, तो अगर ये branch को छोड़कर दूसरा जाना है तो ये ऐसे कूदेगा, ऐसे vertically नहीं jump leap मार रहा है, rather it is jumping. Even sometimes it pushes the branch and takes the force there and from there it jumps to another branch. So here also इस तरीके से jump है, but here the jump is not लीपिंग, लाइक वर्टिकली इस जगह से दूसरा जगह पे लीप नहीं हो रहा है. ठीक है, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू. अंडरस्टूड एवरीवन? अंडरस्टूड? यस सर. ओके, चलो बीच बीच में बोलते रहो वरना तो ऐसे लगेगा कि डिस्कनेक्ट हो गया पूरा. ठीक है, सो ये वाला डायग्राम बना लो. ठीक है, सो यहां से ऐसे जंप मारकर दूसरा ब्रांच जो है उसके ऊपर जाकर वहां पर बैठ गया. ठीक है, so this we generally see it in monkeys and other types of primates. ठीक है, ये हो गया locomotion पे. ठीक है, then एक और है movement, कैसे होता है? most of the cases it is four legged motion. ठीक है, so four legged motion है, that is quadrupedalism, and it is mainly shown by some of the apes, monkeys while moving on the ground or on the branches also. so ये ground वाला point जो है that we will put it here. ठीक है, और ब्रांचेस के ऊपर जो होता है बिकॉज आर्बोरियल एडाप्टेशन है तो यहां पर इसका मतलब ये नहीं है कि दीज आर नॉट गोइंग टू कम ऑन टू द ग्राउंड. दे डू कम ऑन टू द ग्राउंड एट टाइम्स. ठीक है, बट मच ऑफ देयर लाइफ दे स्पेंड इट ऑन द फॉरेस्ट एरियाज लाइक ट्री कैनोपी. ठीक है, सो प्लीज राइट इसमें लिख लीजिए. नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट पे, दीज प्राइमेट्स show quadrupedalism. These primates show quadrupedalism, that is movement on four legs. Four legs. Full stop. See, यहां तक हम movement का बात किया था. Next body adaptations के बारे में बात करेंगे second section में. Now, on the same side, like other side पे same points को लेकर locomotion के बारे में terrestrial वाला लिख लेते हैं. So please come to terrestrial side and put the heading locomotion. So here also we have put the heading locomotion, right? यहां पर भी locomotion करके heading रख लो. On this side. Please write. See, on ground also we find some of them going on two legs and four legs. Dono dikhta hai. Jahan par two legs pe jata hai, that is erect posture and bipedalism. And four legs pe jahan par hai, that is quadrupedalism. So we find like chimpanzee, gorilla, baboon wagera jo hai, they have quadrupedalism. At times they even go for this knuckle walking and fist walking, palm walking, etc. Theek hai. And sometimes even erect posture also. Similarly, humans, we are also primates. We are living on the land. Terrestrial adaptation we have taken. So we have erect posture, so bipedalism. So these are the two things that we find it on the ground. Both
erect posture as well as the quadrupedal locomotion. So please write, वही point हम highlight करेंगे. Some primates are have लिख लीजिए have adapted erect posture and perform bipedal locomotion. Example, humans. ठीक है, at times chimpanzees, gorillas, etc. ऐसे great apes जो है वो भी at times they show the quadrupedal locomotion. ठीक है, sorry bipedal locomotion. Then इसी में second पे लिख लीजिए, some primates still have quadrupedalism. Example, baboon. Quadrupedalism is also shown by chimpanzees and some monkeys. Particularly monkeys may we are talking about world monkeys. ठीक है, so bracket में लिख लीजिए monkeys, जहां पर लिख रहे हो आप world करके bracket में. ठीक है, new world है तो उसका separate है. So ऐसे movement है. So locomotion में इतना ही है, we don't have to talk these many differences, but yes you can talk about this knuckle walking and all here. Instead of on this, you can put it here. ठीक है, वो वाला point भी लिख लेते हैं. Third लिख लो, some great apes such as, see कई जगह पे ये quadrupedalism में you can like represent baboon वगैरह. ठीक है, उनका बॉडी फीचर भी ऐसे होता है, दे हैव अडेप्टेड टू दिस फोर लेगेड. ठीक है, आप ऐसे प्रेजेंट कर लो, फोर लेग्स का जो होता उसका बॉडीली फीचर्स के बारे में बाद में बात करेंगे. ठीक है, कुछ हैव्स टेल्स, सम ऑफ देम दे डोंट हैव द टेल्स. ठीक है, ऐसे उस बेसिस पे आप प्रेजेंट कर लेना यहाँ पर. ठीक है, सो सम ग्रेट एप्स सच एज चिंपैंजी कमा गोरिल्ला कमा ओरान गुटान एटसेट्रा शो नकल वॉकिंग कमा फिस्ट वॉकिंग एंड palm ye we don't say it as true quadrupedalism but it is quadrupedalism. Only thing is front or four limbs ka jo use hai wo different tarike se hota hai. Knuckle walking mein it is on the knuckles is pe, and in case of fist walking complete fist banate hain, fist ke upar pressure dalte hain, and in case of palm walking they will move like this. Orangutan वगैरह में palm walking ज्यादा दिखता है. So these are the three different locomotions. इस साइड भी देखा था हमने. ठीक है, now we can go to the next one, that is, see ये दोनों locomotion हो गया, bipedalism, quadrupedalism, this is done. Now before going into the smell, vision and everything, let's write about bodily adaptations. एक और सबहेडिंग बनता है यहां पर, अभी अभी माइंड में आ रहा है, सो लेट्स राइट अबाउट इट. तो इधर बॉडीली अडाप्टेशंस लिख लीजिए, बॉडीली
adaptations. एंड हियर ऑल्सो, मतलब दोनों साइड पे बॉडीली अडाप्टेशंस देखते हैं. सी सिंपल तरीके से देख लो, हियर द अडाप्टेशंस आर टेकन टू सपोर्ट द क्वाड्रिपिडलिज्म. ठीक है, द बॉडी इज अडाप्टेड टू सपोर्ट क्वाड्रिपिडलिज्म. Example, stiff vertebrae. ये सब चीजें हम वहां पर देखा भी है, stiff vertebrae. Come on. ये point earlier we could not have understood. Now we know the anatomical features as well. Now we can relate it. So it will be easy now. ठीक है, so stiff vertebrae. ठीक है, और second लिख लीजिए, broad पेल्विक बोन. ठीक है, फोरमेन मैग्नम, फोरमेन मैग्नम एट प्लेस्ड पोस्टीरियरली, ऐसे लिख लो, फोरमेन मैग्नम प्लेस्ड पोस्टीरियरली, posteriorly at the back, etc. Similarly, यहां पर body adaptations का बात करते हैं. The adaptations depends upon the type of locomotion. ठीक है, तो यहां पर in in terms of quadrupedal organisms like great apes and others, baboon वगैरह, उसमें तो same features, यहां पर जो features है वही है. But the changes came in terms of erect posture and bipedal locomotion, जिसमें है उसमें changes है. ठीक है, सिर्फ उसको highlight करेंगे. ठीक है, in the primates with bipedal locomotion, certain skeletal changes have happened. Skeletal changes have happened. Example, क्या क्या changes हुआ है? Vertebrae is not stiff, so there is bends in vertebrae. ठीक है, short pelvic bone. इस साइड एक और पॉइंट लिख सकते हो आप चाहिए तो, बॉडीली फीचर्स में ही, मतलब ऑन द अदर साइड. ठीक है, दैट हाइंड लिम्स आर शॉर्टर देन फोर लिम्स. मतलब पैर जो है हाथ से छोटा है, दैट इज द केस इन टर्म्स ऑफ क्वाड्रिपिडल वंस. बट हियर वी कैन राइट, पहले फोरमेन मैग्नम लिखकर देन ये वाला पॉइंट भी लिखेंगे. फोरमेन मैग्नम इज एंटीरियरली प्लेस्ड, वहां पर पोस्टीरियरली था, नाउ यहां पर एंटीरियरली प्लेस्ड एट द बेस ऑफ द स्कल. ठीक है, दिस इज अनदर पॉइंट. कम ऑन, लिम्स का बात करते हैं. हाइंड लिम्स आर लॉन्गर देन फोर लिम्स. और फीट आर वेल डेवलप्ड विथ आर्चेस एंड बोन्स एंड एवरीथिंग. ठीक है, इसलिए वेल डेवलप्ड करके लिख रहा है. साथ साथ में और भी लिखना है तो यू कैन राइट अबाउट द बिग टो.
ठीक है. सो हियर विक्टो इज प्रीहेंसाइल, यहां पर फिक्स्ड होते हैं. ये सारे पॉइंट्स आप हाईलाइट कर सकते हो, बट देख लो वर्ड लिमिट देख लो कि कितना 20 मार्क्स का आया है, 15 मार्क्स का आया, 10 मार्क्स का आया. अकॉर्डिंगली वी नीड टू रेशनलाइज, तो जो अपना एग्जाम्पल्स वगैरह वर्ड्स वगैरह देते हैं. मैं इतना तक बता रहा हूँ, बाकी यू नो बिकॉज वी हैव डिस्कस्ड अपॉन इट, यू कैन पुट इट. ठीक है. सो ये हो गया बॉडीली चेंजेस. नाउ लेट्स टॉक अबाउट स्मेल. थर्ड सेगमेंट लिख लो, दोनों साइड पे आएगा स्मेल. सो सबसे फर्स्ट आर्बोरियल साइड पे लिख लो स्मेल. ठीक है. सो प्लीज राइट आर्बोरियल साइड पे स्मेल. सो वहां पर लिखना है आर्बोरियल साइड पे, दे हैव एक्सेलेंट स्मेल सेंसेशन, एक्सेलेंट स्मेल सेंसेशन ड्यू टू वेल डेवलप्ड ऑल्फैक्टरी लोब, ब्रेन में होता है ऑल्फैक्टरी लोब. ठीक है, ऑल्फैक्टरी लोब एंड मैक्सिला एंड प्री मैक्सिला. सी स्मेल इज नीडेड इन द फॉरेस्ट इकोसिस्टम वेयर द थिक कैनोपी इज क्लाउडिंग योर विजन. इवन इफ यू हैव बेटर आईज इन दी फॉरेस्ट, इट वॉन्ट हेल्प यू बिकॉज पत्ते वित्ते बीच में आकर इट वॉन्ट गिव यू दी गुड विजन. सो देर यू हैव टू डिपेंड अपॉन मोर अपॉन स्मेल. स्मेल यू कैन लाइक यू कैन नोटिस इवन इफ इट इज विद इन किलोमीटर्स रेंज ऑल्सो. दैट्स द रीजन वाई ऑलमोस्ट ऑल द एनिमल्स विच लिव इन द फॉरेस्ट दे हैव एक्सलेंट सेंसेशन ऑफ द स्मेल. ठीक है. सो ये पॉइंट हाईलाइट हो गया इस तरफ. अब उस तरफ जाएंगे तो वी डोंट नीड दैट मच ऑफ स्मेल इन दी ग्रास लैंड इकोसिस्टम बिकॉज वहां पर हवा का इफेक्ट ज्यादा होता है. एंड दूसरा है कि देर इज नो थिक कैनोपी और द नो काइंड ऑफ ग्रासेस या कुछ ऐसे नहीं है जो आपका विजन को ब्लॉक करेगा. सो यू डोंट नीड गुड स्मेल देयर, रादर यू नीड गुड विजन देयर. सो देर इज अ कॉम्प्रोमाइज. सो इस तरफ स्मेल में लिख लो, द स्मेलिंग ऑपरेटर्स आर अंडर डेवलप्ड. कहां पर? दूसरा साइड पे टेरेस्ट्रियल वाले पे लिखना है स्मेल के बारे में. स्मेलिंग ऑपरेटर्स आर अंडर डेवलप्ड. एग्जाम्पल लिख लो, स्मॉल ओल्फैक्टरी लोब. देर इज अ फ्यूजन ऑफ दिस मैक्सिला एंड प्री मैक्सिला एंड देर इज अ रिसीडिंग ऑफ इट, रिसीडिंग ऑफ स्नाउट. इसको ना स्नाउट बोलते हैं जो आगे की तरफ ये ऐसे थोड़ा बड़ा वाला हनुमान वाला जो ये है ना उसको स्नाउट बोलते हैं, रिसीडिंग ऑफ स्नाउट. ठीक है, एटसेट्रा. ये हो गया स्मेल के बारे में. नाउ लेट्स राइट अबाउट विजन. ठीक है. सो फर्स्ट कम टू दिस टेरेस्ट्रियल वंस. ठीक है, प्लीज राइट विजन इज पोअरली डेवलप्ड. विजन इज पोअरली डेवलप्ड, पोअरली डेवलप्ड. क्यों? क्योंकि एट द कॉस्ट ऑफ द विजन स्मेल गॉट डेवलप्ड वेल इन द टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम. और यहां पर आएंगे तो उल्टा, एट द कॉस्ट ऑफ द स्मेल विजन गॉट वेल डेवलप्ड. ठीक है, तो यहां पर पोअरली डेवलप्ड ड्यू टू lack of visibility in the forest ecosystem. Visibility in thick canopy लिख लो, forest ecosystem से अच्छा है thick canopy. ठीक है. Similarly इस तरफ vision पे चलो, यहां पर लिख लीजिए it is well developed at the cost of smell. It is well developed at the cost of smell. ऑप्टिक नर्व ऑक्यूपिटल रीजन जो है वो बहुत ही अच्छे से डेवलप्ड है इन केस ऑफ द टेरेस्ट्रियल प्राइमेट्स, बट नॉट इन ऑल ऑफ देम, मेजॉरिटी ऑफ देम. नाउ व्हेन वी लास्ट टेल पे लिख लीजिए टेल. सो हियर
Tail is prehensile in most of them and is used as fifth limb for grasping. ठीक है, तो इमेज बनाना है तो बना लो। सो जैसे यहाँ का जो मंकीज होते हैं उनका टेल काफी स्ट्रांग और प्रीहेंसाइल होता है, विच कैन बी यूज टू होल्ड ऑन टू दिस ब्रांचेस एंड ऑल अदर थिंग्स। ठीक है, सो ऐसे प्रीहेंसाइल चीज के लिए भी काम आ सकता है, ऐसे ब्रांचेस को होल्ड करके इवन दे कैन क्लिंच विद द हेल्प ऑफ दिस नो टेल एज वेल। ठीक है, बॉडी प्रोपोर्शन से कंपेयर करेंगे तो टेल बड़ा भी होता है यहाँ पर। नाउ इफ यू कम टू द टेल ऑफ दिस टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स, यहाँ पर टेल कैसे होगा? टेल हो भी सकता है ना भी हो सकता है। अगर जहां पर होगा तो वहां पर इट्स नॉट ए प्रीहेंस है। ठीक है, प्लीज वही पॉइंट लिख लो। टेल इस तरफ मे प्रेजेंट और मे बी ऑब्सेंट, मे प्रेजेंट और मे बी ऑब्सेंट ठीक है। फुल स्टॉप। इवन इफ इट इज प्रेजेंट इट इज नॉट प्रीहेंसाइल। ठीक है, इट इज नॉट प्रीहेंसाइल। अब डिजिट्स वगैरह सबके बारे में भी आप लिख सकते हो, ऑर्बिट्स के बारे में लिख सकते हो। अगेन इट इज अप टू, दीज आर द मेजर वंस। यू कैन टॉक अबाउट डिजिट्स, यू कैन टॉक अबाउट ऑर्बिट्स, ऑक्यूपेट्स, इन सब चीज के बारे में बात कर सकते हो इफ यू हैव एनफ नंबर ऑफ वर्ड्स, बिकॉज नाउ यू नो द कंपैरेटिव ऑटोनॉमी ऑफ बोथ। ऑन द बेसिस ऑफ इट यू कैन राइट द पॉइंट्स। ठीक है, अगर 20 मार्क्स के लिए आता है, ये पॉइंट्स लिखने के बाद आपको फिर वर्ड या स्पेस कम पड़ रहा है, देन यू कैन राइट अबाउट द ऑर्बिट्स, यू कैन राइट अबाउट द डिजिट्स। ठीक है, यू कैन राइट अबाउट द फीट सेपरेटली, इस तरीके से लिख सकते हो। ठीक है, सो दीज आर ऑल अडाप्टेशंस टेकन बाय द प्राइमेट्स टू डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स। सी बाकी सब हमने लिख लिया था। नोज के बारे में भी लिख सकते हो इफ यू वॉन्ट। ठीक है, आइज के बारे में भी लिख सकते हो। सी आइज ऑलरेडी हमने विजन पे लिख लिया है, फ्रंटल एरिया पे होता है। ठीक है, फ्रंट ऑफ द फेस पे रहेगा एंड दे हैव ए वेल डेवलप्ड बोनी सॉकेट्स टू प्रोटेक्ट दोस आइज। ठीक है, सो दिस इज अनदर वन एंड देर इज ए वेल डेवलप्ड 3D विजन। ठीक है, वेल डेवलप्ड 3D विजन एंड नोस, दैट इज स्मेल सेंसेशन के लिए नोस का जो है, पहले क्या केस में आपको मैक्सिला प्री मैक्सिला ज्यादा होता है तो स्नॉट ऐसे है एंड नोस वहां पर दबा हुआ है। नाउ इट गॉट रिसीडेड सो इट गॉट प्रोट्रूडेड, ये सारे फीचर्स आपको पता है। ठीक है, द सेम थिंग वी हैव टू पुट इट इन बोथ द केसेस। ठीक है, नाउ टेल मी ऑल द पॉइंट्स आर क्लियर?